विशाल यार। हाँ भाई। भाई यार कल बर्थडे था क्या यार तुम्हारे घर में? क्यों, क्या हो गया? भाई यार मैं केक भी ना खिलाया यार तुमने। यार बताओ तो क्या बात होगी, हमें बर्थडे, हमारा घर में बर्थडे, हमें भी ना पता लगी। भाई यार वो मैं रात 2 बजे ना टेल लाता। अच्छा। मैं तुम्हारे घर में देखा आ आ ई की आवाज आ रही है। यार इधर आओ यार, इधर आओ यार। यार तुमने केक इधर को नहीं आओ यार, खिलाया। इधर को आओ, आगे को आओ। ये लो 50 रुपए। हाँ लाओ यार। और किसी को बताना मत। यार, केक खिलाया। घर ही घर में केक काट दो यार। खा लेना यार।